हेलो गाइस, वेलकम टू अनदर वीडियो फैक्ट्स आई। गाइस, क्या आप सब जानते हैं कि जो माइक्रोवेव ओवन है वो एक्चुअली में एक्सीडेंटली इन्वेंट हुआ था। जी हाँ गाइस, पर्सी स्पेंसर नाम के शख्स ने इसे इन्वेंट किया था। हालांकि उन्होंने मैग्नेट्रॉन बनाया था एक रेडार इक्विपमेंट के लिए, लेकिन गाइस उन्होंने देखा कि उनकी पॉकेट में रखी एक चॉकलेट बार मेल्ट हो रही थी। तो तब से ये खाना गर्म करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो गाइस, कैसी लगी आपको वीडियो? प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को ऐसी अमेजिंग वीडियोस के लिए। एंड थैंक्स फॉर वाचिंग।